तुम्हारे भाई की, दोनों बाइक की। ये अपनी R15, ये अपनी RS 200 में भाई देखो कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तुम्हें दिखाता हूँ यार। साउंड में, इंजन में पता नहीं कैसा सा साउंड आ रहा है यार, कमेंट करके बताना भाई किसी को पता हो तो। ये देखना, ये देखो यार कैसा साउंड आ रहा है भाई। ये यहाँ से आ रहा है भाई। अब मेरे को पता नहीं चल रहा यार ये किस चीज़ की प्रॉब्लम है, ना ही तो धुआं आ रहा है भाई, और लेकिन साउंड देख रहे हो कितना भयंकर कर रही है यार ये। कमेंट करके बताओ भाई किस चीज़ का साउंड है यार ये।